एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली बदली पाग यह सब 3 जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षा होगा बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर यह सब जिलागुड़ी येलो वार्निंग सहित ऑरेंज वार्निंग जारी कर आपण मैंने अलर्ट रुहतु तेज आगक ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षा रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबे ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली कालबैशाखी प्रभाव में 2 दिन हेब ताती मिली आश्वस्ति। गतकाली उपकूल ओडिशार विभिन्न स्थान में कालबैशाखी प्रभाव में झड़ वर्षा होता। पारादीप में धूली झड़ होता बेले केन्द्रापड़ा सबुठु अधिक 42 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर चंदवाली पारादीप केन्दुझर और भुवनेश्वर वर्षा पवन होता बेले भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना भी जारी कर अन्यपटे केवल ओडिशा रे नुह देशर एवं अनेक राज्य में गरम अनुभूति होता बेले किछि राज्य में तापमात्रा ह्रास पाई हठात पाग परिवर्तन होइछि फल दिल्ली बिहार उत्तर प्रदेश समेत अनेक राज्य में पाग आश्वस्तिकर होइछि। आसंता 3 दिन पंजाब हरियाणा दिल्ली एवं राजस्थान रे गरम लोक मैंने निस्तार पाइबे बोली पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली। प्रबल पवन होबार संभावना थिला बेले दिल्ली पंजाब एवं हरियाणा रे घड़घड़ी मेघ सृष्टि होता बेले वर्षा सह रहिबार संभावना रही बोली आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कर आपण मैंने अलर्ट रुहतु। तो यह थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ। जदि आम चैनल आप नुआ प्रथम थर आम चैनल आप वीडियो देखुं चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।